बस निकालना तो भूल गया। हल्का सा है ना, वो छोटा है बड़ा हो गया बचा था। के चलते हैं ना, हो हाँ? जाता है, थोड़ा चढ़ जाता है। ढीला छोड़िए एकदम। एकदम ढीला रखे हैं। ढीला आ रहा नीचे। कमर में अभी दर्द है? नहीं, कमर का दर्द नहीं है। ढीला छोड़िए एकदम। टाइट है आपका, रुक रहा है, देखिए पूरा पैर रुका हुआ है। ये मोटा है उसकी वजह से नहीं हो रहा है, आप रोक दे हम रहे हैं। नहीं रोक नहीं रखे। एकदम ढीला, हाँ एकदम ढीला छोड़िए। एकदम ढीला है। फिर रोकिए, नहीं रोके नहीं है। सांस लीजिए, छोड़िए। दोनों पैर सीधे करिए। देखिए। पैर उठाइए, देखो सीना सीधा, सीना सीधा। ऊपर उठाई सीधा सीधा, हाँ। कहीं दर्द? इसमें कहीं खिंचाव था? नहीं, इसमें नहीं है खिंचाव। इसको करिए आराम से, सीधे धीरे से करिए, कोई जल्दी नहीं है। उठाइए, दे दे ले से, हाँ ले। मोड़िए, ये फिगर ऑफ 8 है। धीरे छोड़िए। ढीला छोड़िए, टाइट है। एकदम रिलैक्स है। पैर नहीं मुड़ रहा आपका, टाइट किया, मुड़ नहीं रहा है। एकदम ढीला छोड़ देखिए, दे। देखिए, आगे भी नहीं है। ढीला छोड़िए एकदम। पूरा ढीला छोड़े। और पीछे जाइए। और पीछे जाइए। सीधे रखिए। गैस का जो बता रहे थे, गैस का क्या है? अभी तो दवा खा रहे हैं ना। हाँ, उधर थोड़ा दुख रहा है। दाहिने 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 वाला, दाहिने वाला। एक हाथ दाहिना वाला, सॉरी ये वाला। लेफ्ट वाला ना? हाँ ये वाला। हाँ, दुख रहा है, थोड़ा सा कर रहा है। ऐसे हो जाइए, पेट करो। इसमें दर्द भी है? नहीं, दर्द नहीं है। जैसे मुंह बात वहाँ से आती है ना, तो मुंह बात है तो वो नस खींच जाती है।